हेलो गाइस, और कैसे मैं आपको बताऊंगा आप कैसे एनसीएस की तरह एक इफेक्ट डाल सकते हैं। जैसे आपने बहुत बार देखा होगा एनसीएस की म्यूज़िक सुनते वक्त। ये देखिए, जैसे ये इफेक्ट है अभी मतलब ये देखिए, अभी ऐड आ रही है। चलिए ये देखिए, ये बाउंस कर रहा है ना, हिल डुल रहा है। तो ऐसे ही इफेक्ट डालने के लिए आपको मेरी वीडियो देखनी पड़ेगी। चलिए शुरू करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। मेरे चैनल का नाम है अनमोल फ्रीक्लैशिंग। तो आपको पहले एक छोटी सी ऐप इंस्टॉल करनी पड़ेगी जिसका नाम है ऑडियो विजन। तो इसको इंस्टॉल करने के बाद ओपन कीजिएगा और यहाँ पर आपके सभी सॉन्ग्स जो आपके पास होंगे। तो मेरे पास है कार्टून ऑन एंड ऑन फीड। तो ये देखिए, ये थोड़ा सा बाउंस करने लग पड़ा है। ये देखिए एनसीएस इफेक्ट की तरह आप इसको कस्टमाइज भी कर सकते हैं। जैसे ये देखिए कस्टमाइज, इस पर अगर आपको अपना कोई भी फोटो लगाना है तो इस पर लोगो पर क्लिक करना है और फिर आपको अपना लोगो, तो यहाँ पर ये आपको दिखाएगा कि ये देखिए, ठीक है ना। और भी बहुत सारे ऑप्शन है। अगर आपको इसे वीडियो की तरह सेव करता है तो आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा और ये फुल स्क्रीन पर भी आ सकता है। ये देखिए बहुत से इफेक्ट है यहाँ पर। जैसे हम ये इफेक्ट करते हैं ना,